क्या आपने कभी छींक को रोकने की कोशिश की है? मुंह बंद किया, आंखें भींच ली, लेकिन छींक फिर भी निकल। छींक आना एक रिफ्लेक्स है, यानी ऐसा काम जो आपका शरीर अपने आप करता है। जब आपकी नाक में धूल, धुआं या एलर्जी जैसी चीजें जाती हैं, तो दिमाग तुरंत एक ऑर्डर भेजता है, नाक को साफ करो, और उसी का नतीजा होती है छींक। और जब छींक आती है, तो वह करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से निकलती है, यानी एक रेसिंग कार जितनी तेज। तो अगली बार कोई छींक आए, तो उस ऐसे ही और मजेदार साइंस फैक्ट्स के लिए फॉलो करें।